जालना लोकसभा मतदारसंघाचे वंचित बहुजन आघाडीचे उमेदवार डॉक्टर शरदचंद्र वानखेडे यांच्या वतीने जयंती निमित्त रॅलीतील जनतेसाठी पिण्याच्या पाण्याची व्यवस्था करण्यात आली होती या प्रसंगी मराठवाडा टीव्हीने निवडणूक संदर्भात त्यांच्याशी विशेष मुलाखत घेतली मी डॉक्टर शरदचंद्र चंद्र जालना जिल्ह्यातील सर्व मतदार बंधू भगिनींना मतदारांना मी सर्वांना या जयंतीच्या निमित्ताने शुभेच्छा देतो की या ठिकाणी वंचित बहुजन आघाडीचा उमेदवार असल्यामुळे आपल्याला इतर पक्षांनी आणि आतापर्यंत राज्य करदाराने आपल्याला सत्तेपासून शिक्षणापासून संसाधनापासून वंचित ठेवलेलं आहे आणि या वंचित घटकांनी आता एकत्रित ये येऊन आवाज बुलंद केलेला आहे सध्या बाळासाहेब आंबेडकर आणि बॅरिस्टर ओयसी साहेबांच्या नेतृत्वाखाली मला विश्वास आहे आजच्या या जयंतीच्या निमित्ताने आंबेडकरी समाजच नव्हे तर त्यामध्ये बाळासाहेबांना मानणारा फार मोठा वर्ग ज्यामध्ये ओबीसी समाज ओबीसी समाजाचे सर्व घटक मायक्रो ओबीसी एस सी एस टी आदिवासी अल्पसंख्याक समाज हे सर्व एकत्रित आलेले आहेत आणि या टक्केपेक्षा जास्त असलेल्या वंचित वंचित समाजाने आहे की बहुजन आघाडीला द्यायचं जालन्यातील लढत ही तिरंगी होण्याचे चिन्ह दिसत आहेत आमदार अब्दुल सत्तार यांनी जालना येथे सामाजिक संमेलन घेतले वादळी वाऱ्यामुळे अब्दुल सत्तार यांच्या संमेलनाला एक तास उशीर झाला या सभेमध्ये आमदार सत्तार म्हणाले की मी काँग्रेसच्या ठेका घेतला नाही आणि भाजप सेनेत जाणार नाही मग या संमेलनाचा उद्देश वंचित बहुजन आघाडीला पाठिंबा देण्याचा तर नव्हता ना असा प्रश्न उपस्थित झाला आहे धर्मनिरपेक्ष मतदानाचा कोणाला फायदा होईल याची तमा मी का करू जातीवादी पक्षाला माझा कायम विरोध आहे असे अब्दुल सत्तार यांनी घेतलेल्या पत्रकार परिषदेमध्ये निर्वाळा दिला तो राजकारण में गए 20 साल से जो खेल खेले जा रहे हैं वही खेल दो में खेला गया मैं कोई विलास अवतारी का दुश्मन नहीं हूं मैं आपको यह सच्चाई बता रहा हूं लेकिन विलास अवतारी हमारे वोट पे अगर चुन के नहीं आते होंगे जब चुनाव हो जाता है तो चुनाव के बाद मुसलमानों को जो तकलीफ होती है वो तो भूखदन वालों को मालूम है जालना वालों को भी मालूम है बदनापुर वालों को भी मालूम है पैठन वालों को भी मालूम है के भी मुसलमानों को मालूम है। जिस तरह से जातिवाद जिस तरह से समाज के लोगों को बदनाम करने का काम जो पूरी हमारी कौम को गलत तरीके से बताने का काम होता है जब कोई कांग्रेस का नेता सामने नहीं आता लोग है इतने लोग आज हमारा सिल्लोर में मुख्यमंत्री जी का प्रोग्राम हुआ वहां भी नहीं थे मैं आपको बता रहा हूँ हमारा जो ये विलास अवताड़े जाता है बेचारा वहां सौ दो सौ लोग नहीं जमा होते हैं। तो ऐसे लोग चुन के आ सकते हैं। अरे हमने हमारा पूरा वोट भी दे दिया तो भी चुन के नहीं आते मैं आपको ये गारंटी के साथ बता रहा हूँ क्योंकि मुझे सच्चाई मालूम है मेरे पास सर्वे है मेरे पास रिपोर्ट है मेरे पास सारी मालूमत है नेता के रूप में माने जाते हैं पूरे महाराषा में आपके बराबरी का कोई दूसरा नेता भी दूसरे समाज में दिखाई नहीं दिया ऐसे टाइम में अगर आप थोड़ा तो सा भी छूट जाते हैं और आपकी थोड़ी सी भी चूक क्या आपके पूरे समाज को गलत रास्ते पर नहीं ले जाएंगे आपकी चूक से ये भी तो हो सकता है कि जो धर्मनिरपेक्ष पार्टी है वो हार जाए और जातिवादी पार्टी जीत जाए ऐसी स्थिति में आप क्या कहेंगे जब मैं पूरे तरह से मजबूती के संगात कांग्रेस के संगात उतरा था तब भी धर्मनिरक्ष पार्टी हार गई और भाजपा जीत गई तो वो क्या मेरी गलती थी जब लेकिन देखो 20 साल से क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है या 20 साल से कौन चुन के आया है कैसा चुन के आया है ये सारी चीज़ें जब रहती है धर्मनिरपेक्षता एक ही आदमी को एक तरफ से लागू नहीं होती है बहुत आप समझो वहाँ हमारे पास औरंगाबाद है औरंगाबाद के अंदर चंद्रकांत खैरे को हराने के लिए हमने वहाँ जादो नाम का जो तीस साल से उनके घर में विधानसभा है उसको हमने सपोर्ट किया है वहाँ के जो सेकंड लड़ रहे हैं इम्ताज़ जलील साहब उनको भी हमने देखो ये दोनों चीज़ों को सपोर्ट करके सामने रखा ये दोनों में से जो जीतेगा वही सिकंदर क्योंकि हम जातिवादी पार्टी को वोट मैंने पहले ही बोला मुझे बीजेपी में जाना नहीं है मुझे बीजेपी को वोट देना नहीं है और उन्नीस में भी यह हुआ था आपको अगर जहन मालूम होगा ख्याल हुआ तो मुझे मालूम नहीं तब भी मेरा संगत मेरा जब टिकट काटा गया था तब भी मैंने यही किया था कि मैंने ऊपर पूरे वोट बाईस हज़ार सात सौ वोट डाला था लेकिन बाईस हज़ार सात सौ वोट डालने के बाद में मैं चार बार बीस साल से मैं एम बना ऐसा कुछ नहीं है आदमी के पास सर्वसामान्य मानसा ने जैवेज परिस्थिति जाती सुपर स्तर तो इसलिए उनकी बात जब मालूमत पड़ेगी तभी अंतिम निर्णय होगा लेकिन अभी छः सात दिन बाकी है चुनाव को अभी तक निर्णय नहीं हो रहा इसका फायदा फिरका परस पार्टी को मिल रहा तो वो जिम्मेदारी भी आप पर आएंगी या समाज पे आएंगी देखो समाज के ऊपर भी आ सकती है मेरे ऊपर भी आ सकती है और जिम्मेदारी लेना ये मेरा काम है जब मैं कोई वक्तव्य कर रहा हूँ तो जिम्मेदारी का सवाल नहीं है और मैंने कुछ कांग्रेस का ठेका लिया नहीं है जो ठेका लेगा वो वो गुत्तेदार जाके उसको वोट दिलाएगा नहीं आप सत्ता साहब एक मिनट इलेक्शन के बाद एक मिनट इलेक्शन के बाद सब्सक्राइब करा आमचे चैनल आणि बेल आइकन पर क्लिक करा भेटू या पुढील भागात तोपर्यंत पाहत रहा मराठवाडा टीवी गर्भसंत भूमि आवाज